प्रिंकल मेरा वीर वीर इसके लिए बोल रहा हूं एक बोलने पे वाई वीर ने क्षमा मांगा है, गलती किया मैं बोल रहा हूं एक मिनट गलती ऐसा कोई बंदा ही नहीं दुनिया में जो नहीं करता है वाई गलती मैं भी करता हूं गलती यहां पर सारे करते हैं इंसान गलती का कठपुतला है वाई वरना वो रब जो बोलूंगा दिल से बोलूंगा लेकिन मैंने वीर को एक बार बोला माफी मांग मांगा वीर नीवा होके माफी मांगा हरप्रीत सिंह मक्कू वीर को मैं खुद जाके दो दिन पहला मिला लुधियाना में समझाया इस मैटर में वाइगुरु आपको आगे नहीं बढ़ाना चाहिए लेकिन मेरा सुने नहीं वागुरु तो मेरे को एक चीज साफ करना है मैंने एक प्रॉमिस किया था वाई वीर को गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज के इधर क्षमा मंगवाऊंगा जो वीर जाके मत्ता कर मांगा भी और रही बात वीर आज बहुत कुछ सीखा है वीर मेरे सामने खड़ा होएगा तो टोपी में नहीं दस्तार में रहेगा जिद मेरे अंदर वाइगुरु खून हमेशा रहेगा लेकिन हरप्रीत सिंह मक्कू वीर जी को मेरे को एक एक ही क्वेश्चन इसने गाली दिया वाइगुरु तो इतना बुरा लगा वाहु आपको फोन पे गाली दिया वही कॉल रिकॉर्डिंग व्हाट्सएप का थ्रू वो हर जगह पे वाइगुरु सर्कुलेट होता है एक और चीज आपने आज बात किया मैं नहीं बोला है कि वीर को कोशिश करूंगा मैं अमृत शकाएगा मोटिवेट करेगा मोटिवेट करने का मतलब यह नहीं कि मैं वजीर खान बनकर इसको जबरदस्ती बोलू नहीं तो हमारा मजहब कन्वर्ट कर नहीं जबरदस्ती करना मेरा फर्ज नहीं एक उदाहरण है यहां पर एक हिंदू परिवार से जमा ये बलजीत सिंह सवा लाख सजा अमृत शका पांच प्यारों के हाथों मैं खुद सबसे बड़ा एक एग्जांपल है गुरु रोमन थलिक फैमिली से बिलोंग करता है सवाल सजा बीस दिसंबर दो हजार बाईस हजूर साहब अब जब हम अमृत शखते ना हमारा पिता गुरु गोविंद सिंह जी महाराज माता देवा हमारी मा, गाली दिया हरप्रीत सिंह को गाली दिया हमको चुबा इसके लिए हम गए बक्कूवीर से पहली बार मिला मैं जिंदगी में लेकिन मेरा आवाज को समझे नहीं सिमरना आ झूठ नहीं बोलना एक ही बार बोला मैंने अगर किसी सामने वाले बंदे को मैं बोलू तेरे को क्षमा मांगने का गलती तूने नहीं भी किया तू मांगेगा माफी की नहीं जिसका नहीं गलती नहीं। किया नहीं है क्यों क्योंकि इनको मालूम है कुछ मोटो रहेगा इसके लिए माफी मंगवा रहा है लेकिन वो भी गुना है लेकिन इन्होंने गाली दिया वो हमको अच्छा नहीं लगा हमने बोला भी वाइगुरु अगर माफी नहीं मांगा महाराज सेवा कराएगा किसी ना किसी के तो बचनों का पक्का लेकिन इन्होंने पहली बार में तुम भाई ये भाई तुमने बोल दिया बात खत्म अब वीर कुछ बोलेगा संगत जी मेरा बेनती है सुनो और एक बात हरप्रीत सिंह मक्कू वीर जी के लिए मैसेज इसके बाद आप जो भी कार्रवाई करोगे कानूनी कार्रवाई आपको जो भी करना रहेगा वाइग्रो हमारा भी नाम डाल दो वाइग्रो गुरु एफ पे वाइग्रो मेरा भी नाम डाल दो एफ की कमी मेरे जिंदगी में नहीं है वाइग्रो मैं इसके लिए मैं कोई दुश्मन ही नहीं लेना चाहता मेरे लिए आप मेरे बड़े भाइयों मेरे को दुश्मन नहीं हो लेकिन अगर इस पे अब पर्चा होता है कि आपको गाली देने पे आप पर्चा कर रहे हो मेरा भी नाम काइंडली ऐड कर दो एफआईआर की कमी वैसी भी नहीं है जिंदगी में या वीडियो जो भी अपलोड होता है या कुछ भी होता है कट के वीडियो पाई भी दसो हाँ हमने कॉल में बात किया हमने उसमें भी था मैथ और वो वीर मक्कू वीर था वो जो रिकॉर्डिंग स्टार्टिंग से लेके एंड तक कितने मिनट का रिकॉर्डिंग वो कट करके डालना या मैंने अभी अभी जो भी चीजें बोलना जैसे कि वीर अमृत शकेगा हाँ मैंने बोला मैं मोटिवेट करेगा हम यूथ को मैसेज देते हम यूथ को मोटिवेशन भी करते कितने कितने सवा लाख को अपन ने सजा लिया वीर अनंतपुर साहब में अभी तक है ना एक को भी सजा है तो बहुत होता है दिल से पता हो गया एक एक फोन आया था वीर को मेरा फैन था वीर रहता है वो वीर नूरपुर नूरपुर बेदी पहला मीटिंग में क्या बोला फोन पेल अमृत हो गया इसके शीश पे केश नहीं है हरप्रीत सिंह वीर जी शीश पे केश नहीं है बंदा धीरे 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 बंदा बनता है तंत्र मंत्र करने वाला माधव दास बैराडी को भी दसम महाराज ने थापड़ा दिया उन्होंने खालसा राज लाया ये भी मिट्टी वही था पंजाब لیکن ایک چیز زبردستی کرنا یہ مہاراج نے نہیں سیکھا میں نے سمجھا کتنا میں نے سمجھایا رہے گا امرشوتھے کے بارے میں دیکھو میں نے بہت سمجھایا پھر میں ایک ایک کیمرے میں کہہ نہیں نہیں سی ہن کہہ ہی دینا پھر میں گیا میں گیا ویرے میں سر تے کیس نہیں رکھے ہوئے میں کہ میں ایتھوں سٹارٹنگ کردا کوشش کردا کہ میں اے نہیں جے جے دیکھو رہت ہی نہ رکھی جاوے تا پھر بھی غلط گل ہے میں بھائی نو اپنا سارا دسیا کہ میرا میٹ دا بھی کام ہے نہیں میرا کاروبار بھی ادھا دا جے دو انہوں نے میرے تتھ جانے بھی ہاں یار کچھ گلاں ہے گی ہیں ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਮੱਖੂ ਤੋਂ ਮਾਫੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗੀ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਵਿੱਕੀ ਥੋਮਸ ਬਾਈ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਅਮਰਤਾਰੀ ਸਿੱਖ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤਿਰਪਾਨ ਦੇਖੀ ਬਾਈ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਉਹਨੇ ਅਮਰ ਛੱਕਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਵੀਰੇ ਜੇ ਤੂੰ ਕਹਿਤਾ ਪਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਅੱਜ ਕਲਿੱਪ ਕੱਟ ਕੇ ਐਨੇ ਲਲਕਾਰੇ ਮਾਰਨੇ ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਕਥਾਵਾਚਕ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਜਥੇਦਾਰ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਮਰਤਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਵਿੱਕੀ ਥੋਮਸ ਬਾਈ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਹਨੀ ਸੇਠੀ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਗਲਤ ਬੋਲਿਆ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕੀ ਕੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਉਹ ਬੰਦਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸੇ ਜੱਫੇਦਾਰ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਕਥਾਵਾਚਕ ਨੇ ਕੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗਾਈ ਜੇ ਮੈਂ ਇਸ ਦੌਰ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗਾਓ ਹਨੀ ਸੇਠੀ ਤੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹਨੀ ਸੇਠੀ ਅਮਰਤਧਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵਿੱਕੀ ਵੀਰ ਅਮਰਤਧਾਰੀ ਸਿੱਖ ਹੈ ਵਿੱਕੀ ਵੀਰ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਲੀਅਰ ਕਰਨੀਆਂ ਸੀ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਕੀਤੀਆਂ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾੜ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਦੁੱਖ ਦੀ ਘੜੀ 'ਚ ਮੇਰੇ ਮਾੜੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਆ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਮਾਪਿਓ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਉਹ ਮੇਰੀਆਂ ਬਾਵਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਪਿੱਛੇ ਜਾਨ ਦੇ ਦਾਂਗਾ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਪਾਸੇ ਚੱਲੇ ਆ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਈਡੀ ਕਨਫਰਮ ਕਰਾ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਕੇ ਫਿਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਪਰ ਵਿੱਕੀ ਭਾਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਲੂਟ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਮੇਰਾ ਮੂਡ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਤੋੜ ਮੋੜ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਥੇ ਆ ਮੈਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਫਲਾਣੇ ਹੋਟਲ 'ਚ ਬੈਠਾ ਮੇਰਾ ਮੂਡ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਵੀਰਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆ ਗਿਆ ਯਾਰ ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਨਾ ਇਹ ਵੀਰ ਮੇਰਾ ਜਿੱਥੇ ਪੈਰ ਤਰੇਗਾ ਨਾ ਮੈਂ ਹੱਥ ਧਰ ਦਾਂਗਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜੇ ਪ੍ਰਿੰਕਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਕਰੇ ਨਾ ਇਹ ਵਿੱਕੀ ਵੀਰ ਫਿਰ ਇਹ ਵੀ ਅਜਮਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲੈ ਵਿੱਕੀ ਵੀਰ ਬੰਬੇ ਬੈ ਕੇ ਫੋਨ ਮਾਰੇ ਜੇ ਪ੍ਰਿੰਕਲ ਐ ਵੀ ਕਹਿ ਦੂਗਾ ਮੈਨੂੰ ਲੁਧਿਆਣੇ ਕੰਮ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਵੀਰਾ ਤੁਰ ਪਿਆ ਤੁਰ ਪਿਆ ਵਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਬਾਤ ਸਿਮਰਣਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ये वीर तो थे हर हरप्रीत सिंह मक्खू वीर ये वीर उस टाइम पे था गाड़ी में एक डिस्कशन हुआ था वाई अगर वो क्षमा मांगता है निशान साहब के थल्ले और गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज के इधर और आपके पास आगे गले लगता है आप माफ करोगे लेकिन एक शर्त था वाइगुरु कोई वीडियो अपलोड नहीं करोगे ये बात हुआ था ना वाइगुरु एक वीडियो अपलोड होगा गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज के इधर वाला वीडियो और निशान साहब के थल्ले क्षमा मांगने वाला लेकिन वो बचन तोड़ा लेकिन एक चीज अब वीर किसी के आगे झुकेगा नहीं ना वीर किसी के आगे माफी मांगेगा जिस हद तक जाना चाहते हो वाहेगुरु जा सकते हो लेकिन एक चीज गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज के इधर हमारे आग के सामने वीर ने माफी मांगा है मैंने तारी सिख से मांगा है ना कि हरप्रीत सिंह मखू से ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਕਿਰਪਾਨ ਦੇਖਾ ਮੈਂ ਬਾਈ ਗੁਰੂ ਦਾ ਬਸ ਵਿੱਕੀ ਭਾਈ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਵਿੱਕੀ ਭਾਈ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਕਿਉਂ ਵੀਰੇ ਦਾ ਸਮਝਾਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੀ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਸੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਮਰਤ ਧਾਰੀ ਸਿੱਖ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਕੁਆਲਿਟੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਜੇ ਸਾਰੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੁਆਲਿਟੀ ਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਹਰ ਹਰ 200 ਮੀਟਰ ਤੇ ਗੂੰਜੇਗਾ ਬੇਨਤੀ ਇਹ ਹੈ ਬਾਈ ਗੁਰੂ ਗੁਰਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਤ ਸੇ بڑا ਬ੍ਰਹਮਾਣਡ ਮੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ

अब जो भी कार्रवाई करना है लीगली कार्रवाई करना है करो वाइगुरु हमारे पे भी कर लो वाइगुरु अब जो भी सपोर्ट करेगा या जो भी समर्थन देगा हमें देख लो वाहीगुरु ध्यान से मैं आगे खड़ा दिखूंगा क्योंकि सिंह के सामने वाइगुरु माफी मांगा है और माफी जो गुरु से मांगता है मैटर इधर ही खत्म होता है क्योंकि गुरु ग्रंथ साहब जी मारच का भेद भी नहीं किया इसने कोई गुरु घर में पत्थर नहीं मारा इसने वो क्यों हुआ क्योंकि हरप्रीत सिंह मक्कू जी ने इनका फैमिली का जो इंटरव्यू लिया इंटरव्यू लिया या ये हुआ ये था हनी सेटी और इनका मैटर इसमें हनी सेटी भी वाई और ये दोनों वाह पॉपसी सरदार है खालसा नहीं है दोनों के मुहिगुरु लेकिन अमृतदारी बंदा इसके अंदर ना उलझे और जो भी इसको अगर समर्थन देता है वाहीगुरु कोई बात नहीं दो हम आपके वाहेगुरु आगे दिखेंगे लेकिन इतना है ये बहसबाजी नहीं होना चाहिए वाइगुरु ये वीडियो वीडियो ये वगैरह वगैरह कुछ नहीं मैं इधर आया मिला दोनों तरफा देखा पहला मैं हरप्रीत सिंह मक्कू के पास गया उनके पास गया उनका सुना कितना घंटा हम साथ में खड़े थे रोड पे वीर घंटा घंटा मैं अभी मिला वीर को एक घंटा पहले मिला भाई गुरु एक घंटा एक घंटे में वीर को मैंने ये ये चीज समझा दिया है की हाथ में जतेदार जी है ये इनके कौन दादा राजेंद्र सिंह खालसा इनका टैटू बनाया तू भी केश रख तू भी दाड़ा प्रकाश कर तू भी बब्बर शेर बन मेरे को जितना समझाना था मैंने समझाया तू भी हाथ में सर्ब लोहे का कड़ा डाल जो अभी है नहीं वीर ने बोला मैं हाथ में सर्ब लोहे का कड़ा डाल डालूंगा वीर ने बोला मैं तो केश... बाद होने ही जाके नवा खरीद के मैं दसिया मथा टेक के पाऊंगा अज तो बाद जे कोई साबित कर दू मेरे हाथ च कड़ा नहीं है ते तो जुती मेरा सिर होगा एक गल होर वाह ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਸਾਰੇ ਪੁੱਛਦੇ ਸੀ ਤੂੰ ਪੋਸਟਾ ਡਿਲੀਟ ਕਰ ਗਿਆ ਤੂੰ ਡਰ ਗਿਆ ਤੂੰ ਉਹ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਬਸ ਵਿੱਕੀ ਵੀਰ ਦਾ ਹੁਕਮ ਸੀਗਾ ਤੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਡਿਲੀਟ ਕਰ ਦੇ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਪਾਉਂਗਾ ਬਸ ਉਹ ਪਾ ਦੀ ਤੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਡਿਲੀਟ ਕਰ ਦੇ ਮੈਂ ਕੱਲ ਰਾਤ ਤੋਂ ਵੀਰੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਫੋਨ ਆਏ ਮੈਸੇਜ ਆਏ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਰਿਆ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਕਿਸੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਬੰਦੇ ਕੋ ਦੁਬਾਰਾ ਘਟੀ ਗਾਲੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਪਾਣੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੇਗਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਬੰਦੇ ਕੋ ਚਾਹੇ ਉਹ ਹਰਮਨ ਬਾਜਵਾ ਹੋ ਹਾਂ ਚਾਹੇ ਪ੍ਰੋ ਬਾਜਵਾ ਹੋ ਚਾਹੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਕੂ ਵੀਰ ਜੀਓ किसी को गाली नहीं कोई भी बंदा अमृत वाली सारे एक गल मेरी होर, इस तो बाद मेरे सिर्फ काम या माड़ी मोटी कोई वीर का, का काम है बहुत चढ़दी कला वाला शूज है नहीं रहेगा ना भाई मैं खुद वीर से कोरियर मंगवाऊंगा भाई गुरु वीर ऐसी पहले भी दिया तो इसके लिए अब जो आप बोल रहे हो भाई गुरु हरप्रीत सिंह मक्कू वीर जी आईपीसी ये वो भाई आईपीसी तो खत्म ही होगी उनको पता नहीं है खालसा खालसा कभी जाता नहीं भाई IPC के पीछे गुरु है पीसीू पहली बार सुना है कि कोई किसी के परिवार के बारे में जो मर्जी बोल ले अगर इंसान बोले फोन करके तू मेरी वाइफ के बारे में ऐसा क्यों बोला अगर कोई गुस्से में बोल दी गाली निकल गई तो पहली बार सुना है भी गाली का भी पर्चा पर मैं फिर भी मैंने मैंने आपके कहे पे भी आपने बोला भी वो एक अमृतधारी सिख है भी समाज में इसका मैसेज प्रिंकल गलत जाएगा मैंने आपका हुक्म मानते हुए मेरे को देखो आपके समझाने का तरीका सही था जैसे कोई किसी को समझाए अगर कोई बंदा आप भी सिख बने हो समझ पड़ी तो बन गए भाई आपकी बात मेरे समझ पड़ी मैंने सॉरी बोल दिया वाए ग्रुण। वाए ग्रुण। जो चाहे मक्खू बीर जी है या उनके साथ वाले हैं जिन्होंने वीडियो को तोड़ मरोड़ के कट करके थोड़ा सा डाला बस वो मेरे थोड़ा दिल को लगा भाई जो कि नहीं करना चाहिए हाँ। था मेरे को एक और चीज बोलना है हनी सेटी मेरा कोई दुश्मन नहीं है वाईगुरु हाँ। लेकिन हनी सेटी का एक कहना था वाईगुरु में दो दिन पहला मिला वाइगुरु लुधियाना ही लोकेशन था वेर का ना लुधियाना वेर का मैं वाईगुरु में मिला मेरे पास दो वीडियो है जो मैं रखा है लेकिन मैं कभी अपलोड ना करू वाहीगुरु देख लिया वो दो वीडियो देखकर मेरे को फील हुआ हाथ उठाना वाइगुरु अपने घर पे जब मैंने बहन बोली दिया वाईगुरु वो वीडियो भी गलत है वो वीडियो देखकर बहुत बुरा लगा है मेरे को hmm. इसके लिए रिक्वेस्ट है ऐसा कोई भी पब्लिक वीडियो कभी ना अपलोड करो वाहु पब्लिक में क्योंकि पब्लिक हर चीज का मौज लेता है hmm. इसके लिए बेनती वाहगुरु मेरा ना हनी दुश्मन ना मेरा hmm. मक्कू दुश्मन ना मेरा कोई दुश्मन मेरे लिए सारे मेरे भाई लेकिन अब इस विषय पे कि एक अमृतधारी बंदे को गाली दिया इस विषय पे कोई और टॉपिक और कोई चर्चा नहीं होना चाहिए क्योंकि गुरु साहब के चरण में माफी मांगा है हमारे आंख के सामने क्षमा मांगा है अगर इसके बाद भी अगर कुछ लगता है अकाल तकत साहब से वाही गुरु फरमान अकाल तकत साहब का फरमान चरण है वाहीगुरु हमारे लिए सब कुछ उधर से जो हुक्म आएगा ये वीर फॉलो करेगा करेगा ही हम भी करेंगे वाई गुरु हाँ छोटी सी गल हां ਇਕ ਨਾ ਮੇਰੇ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆ ਸੋਹਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਚੋਂ ਮੇਰੀ ਭਾਬੀ ਹੈ ਟਵਿੰਕਲ ਭੈਣਾ ਵਰਗੀ ਏ ਉਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੇ ਮੱਖੂ ਵੀਰ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਲੀ ਜਿਹਾ ਵੀ ਤੇਰੇ ਸੋਹਰੇ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਬਣਾਈ ਏ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਸੌਂ ਚੱਕਣੀ ਆ ਉਹਦੀ ਇਨਕੁਆਰੀ ਆਪਾਂ ਕਰਨੀ ਆ ਆਓ ਅੰਦਰ 100% ਵਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ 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 ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ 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 ਅੱਛਾ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸੌਂ ਖਾ ਕੇ ਕਹਿੰਨਾ ਜੇ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ 1% ਵੀ ਰੋਲ ਹੋਵੇ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਸਾਡੀ ਕੁੱਲ ਦਾ ਨਾਸ ਕਰਦੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਾ ਬਚੇ ਤੇ ਜੇ ਜ ਜਿਨਨੇ ਮੇਰੇ ਤੇ پروਪੋਗੈਂਡਾ ਖੇਡਿਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਇਨਸਾਫ ਲਊਗਾ ਉਹ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਆਈਡੀ ਸੋਰੀ ਇਹ ਆਈਡੀ ਜਿੰਨੇ ਬਣਾਈ ਹੁੰਦਾ ਲਿੰਕ ਆਪਾਂ ਵੈਰੀਫਾਈ ਕਰਾ ਕੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰੇ ਦੱਸਣ ਜਾਵਾਂਗੇ ਵੀ ਆਹ ਪਈ ਸੱਚਾਈ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰਾ ਜਲੂਸ ਕਢਾਣਾ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਕਾਰਵਾਈ ਲੀਗਲੀ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਲੀਗਲੀ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਹਮ ਵੀ ਜੁੜेंगे ਉਸ ਕਾਰਵਾਈ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਉਹ ਦੂਸਰਾ ਹਾਂ हरप्रीत सिंह मक्कू वीर जी गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी के सिक्के पे अपन जिंदगी जीते गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी ने बहादुर शाह औरंगजेब का बेटे तक को माफ किया है जिन्होंने पूरा परिवार जिन्होंने सब कुछ खत्म किया जिन्होंने जबरदस्ती धर्म परिवर्तन किया उनके बेटे तक को माफ किया और आज जो वाह हो रहा है बेटियों के साथ जो हो रहा है वागुरु सोशल मीडिया में जो हो रहा है अपने पंजाब में वाह ये होना नहीं चाहिए क्योंकि हम उस पंजाब से बिलोंग करते जहा पर खालसा राज लाने वाला तंत्र मंत्र करने वाला माधवदास दास बैरागी बंदा सिंह बहादुर बनकर हजूर साहब से इस मिट्टी पर आता है और वो खंडा भी खड़काता है उन्होंने वजीर खान जिन्होंने चार साहबजादे दो जिंदा दीवार में छिनवाया और दो जंग के मैदान में वाई गुरु का वो इतिहास तो सोचने वाली बात है बाबा बंदा सिंह बहादुर जी ने वजीर खान के वाहीगुरु तीनों बच्चों को और उनकी वाइफ को हाथ तक नहीं लगाया उन्होंने सिंगों को बच्चन दिया ये जहां पर भी जाना चाहते इनको हिफाजत के साथ छोड़ कर आओ हम उस पंथ के वाह तो ये कॉन्ट्रोवर्सी हाँ। कोई चैप्टर नहीं रहेगा हाँ। ना मैं दिखेगा हाँ अगर इन पे कोई एक्शन हुआ लीगल इस चीज को लेकर अमृतधारी बंदी दिया ਇੱਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਗਾਲੀ ਦਿਆ ਉਸਨੇ ਵਾਈਗਰੂ ਹਮਾਰਾ ਵੀ ਯੋਗਦਾਨ ਰਹੇਗਾ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਵੀ ਨਾਮ ਡਾਲ ਦਿਓ ਵਾਈਗਰੂ ਪਰਚੇ पे ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਬਾਕੀ ਸਭ ਕੁਝ ਉਹ ਪਿਤਾ ਕਰ ਮੱਖੂ ਜੀ ਦੇ ਹੱਕ ਚ ਗੱਲ ਪਾਣੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ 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 ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਮੱਖੂ ਜੀ ਭਾਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਥੋੜੀ ਨਿਮਰਤਾ ਲਿਆਓ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਕੱਲ ਜਿੰਨੀ ਵੀ 30 ਮਿੰਟ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਗਲਤ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਵਰਤੇ ਪਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਵਿੱਕੀ ਬਾਈ ਲਾਈਨ 'ਚ ਸੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ड़ा मेरा नाम वर्ते हो या मेनू कड़ा जान दो तो तो रिकॉर्डिंग में वो रिकॉर्डिंग में ये तक बोल दिया था हमको आधे घंटे में लुधियाना में कहीं पे भी मिले हाँ, कभी नहीं बोल सकता तो वो मैंने सुना हाँ, और एक बात वो रिकॉर्डिंग का टाइम डिटेल सारा कुछ हाँ, है मेरे पास तो वो अपनी ना ही बढ़ाई है छोड़ दो उसको महाराज को मुंह दिखाना हर किसी को दिखाना है हमने भी बोला की एक प्रचारक ये नहीं बोलना चाहिए ये तो हमारा काम है हम बोलते भाई उधर मिलो लोकेशन भेजो ਲੇਗਿ ਨਿਤਰਾ ਬਾਕੀ ਸਭ ਉਹ ਮੱਖੂ ਭਾਜੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਐਦਾ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆਂਦੀ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਦੇਖੋ ਹੰਨੀ শেਠੀ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਜਾਣੋ ਮੈਂ ਹੁਣ ਵਿੱਕੀ ਪੀਰ ਨੂੰ ਹੰਨੀ শেਠੀ ਦੇ ਭਰਾ ਦਾ ਫੋਲਡਰ ਦਿਖਾਇਆ ਫੋਨ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਵੀ ਉਹਦਾ ਫੋਨ ਚੈੱਕ ਕਰੀ ਸਾਰਾ ਫੋਨ ਹੀ ਫੜਾਤਾ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੀ ਆ ਕੇ ਫੋਨ ਚੈੱਕ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਫੋਨ ਫੜਾਤਾ भी अच्छा मैं भी सोचा ला के सारा फोन चेक किया दूजे ने दिमाग वाह भी चीज किया लिख के लिख के पाना दो हजार छोला में ऐसे कर दावी सिद्धू कोई भी भाई तू कार लिख लिख के क्यों अपना टाइम खराब कर रहे हैं और अभी सिद्धू से याद है अभी सिद्धू वाइगुरु मेरे बारे में भी भाई गुरु मेरे पर्सनल लाइफ के बारे में भी उन्होंने भाई गुरु एक कमेंट किया था या टिप्पणी किया था जो भी है वाहीगुरु सबके बारे में कोई बात ही नहीं भाई गुरु हम उस अकाल पुरख की फौज है हम उनसे डरते सिवाय उनके सिवाय और नहीं। कुछ नहीं मांगा है वीर ने माफी संगत ने सुना है कॉल पे मांगा है मैंने बोला माफी मांग अमृतधारी सिंह को गाली दिया हाँ। माफी माखू से नहीं मांगा भाई से अमृतधारी कर पान देख के गुरुसिख देख के, के मेरा खुद का पंथ है बस बस फिर मांग लिया क्योंकि जड़ आ, पिता सब पिता। कुछ सिख परिवार से बिलोंग करता है बाकी सबको मर के भाई वो मुंह दिखाना है वो देखो निशान पिता चूल रहा देखो चढ़ दी कला